Hello students, I am Kritika Patel from Access Institute and today we are going to discuss another topic of the chapter, natural resources. We had already discussed atmosphere and what natural resources in detail in the previous video. In this video we are going to discuss about lithosphere and hydrosphere. Coming to hydrosphere, that is water. We should know the distribution of water throughout the globe. So water is present in three forms in this planet, that is in the form of water vapors, or in the form of saline water, that is salty water which is present in seas and oceans, and fresh water that is present in various rivers, lakes and ponds. So see the differentiation of water throughout the globe. Water vapor is found in the atmosphere, saline water is found in oceans and seas, and fresh water is found in frozen ice caps, snow covered mountains, underground rivers, lakes and ponds. So if we distribute the percentage of the water that is found in saline, fresh water and water vaporous form, we could see that always a 97.5% of water is saline water that is present throughout the planet, and the remaining percentage of the water comprises of the fresh water percentage, in which the maximum percentage, that is almost 3-4 percentage of water or fresh water, is frozen in the form of glaciers and ice caps, and the remaining percentage, that is 0.6 percentage of the groundwater, could be differentiated and is available for drinking purposes, that is present in lakes, soil moisture, rivers, water vapors and in all the living organisms. Though this is the smallest percentage that is available for the drinking purpose of the living being. So we could say that the saline water sabse zyada hota hai aur fresh water mein itna 3-4 percentage to glaciers ya ice caps hai, to ye sab jame hue hai, that we could use. So we could use only 1/4 of the fresh water, aur usme se bhi purified form mein nahi hai. That means we should have to conserve water, because iska itna zyada kam small amount mein jo water present hai, that is serving the purpose of drinking and all other processes that we depend for on water for our existence. Okay? Moving on, the necessity of life. We should know कि हम क्यों इतना बात कर रहे हैं कि वाटर को कंजर्व करना चाहिए और वाटर को पल्यूट नहीं करना चाहिए, इतना कम अमाउंट में वाटर प्रेजेंट है, क्योंकि वाटर की जो रिक्वायरमेंट है वो बहुत ज्यादा है. ठीक है, क्या क्या है वाटर की रिक्वायरमेंट, कैसे हमारी लाइफ सस्टेन कर रही है, विदाउट वाटर लाइफ कुडंट बी पॉसिबल. ये चीज हम देखने के लिए हमें ये कुछ फैक्टर्स समझने जरूरी है, जिसकी वजह से हम लोग वाटर को इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर डिस्क्राइब कर रहे हैं. ठीक है, तो पहली बात लिखी हुई है कि किसी भी एरिया में या किसी भी रीजन में अगर वाटर की प्रेजेंस है तो वो उसकी बायोडाइवर्सिटी डिफाइन करेगा. बायोडाइवर्सिटी का मतलब होता है वेरियस टाइप्स ऑफ लिविंग बीइंग्स दैट आर अकरिंग इनसाइड रीजन, यानी कि कितने तरह के प्लांट्स, एनिमल स्पीशीज, ये सब किसी पर्टिकुलर रीजन में रह रहे होते हैं, हम उसे बायोडाइवर्सिटी कहते हैं. कोई भी वाटर की कमी में प्लांट्स नहीं होंगे, प्लांट्स नहीं होंगे तो उन पर डिपेंड होने वाले हर्बीवोर्स नहीं होंगे, हर्बीवोर्स नहीं होंगे तो उनको खाने वाले कार्निवोर्स नहीं होंगे. अल्टीमेटली जो जगह वाटर डेफिशिएंट है, यानी कि जहाँ पे पानी की कमी है, वहाँ पे ये बायोडाइवर्सिटी ऑलरेडी कम हो जाएगी ना, क्योंकि वहाँ पे एनिमल्स और प्लांट्स डेवलप ही नहीं कर पा रहे. तो वही चीज लिखी हुई है, द प्रेजेंस ऑफ वाटर इज डिसाइडिंग द बायोडाइवर्सिटी ऑफ दैट रीजन. सेकेंड पॉइंट पढ़ते हैं, हमारे सेलुलर प्रोसेसेस में, सेलुलर लोगों ने क्लास 5 में पढ़ लिया है, और उसमें ऐसे बहुत सारे प्रोसेसेस आपने फर्स्ट टर्म में पढ़ा होगा जिसमें वाटर रिक्वायर्ड होता है, वैक्यूम में सबसे ज्यादा वाटर होता है. तो वो सारे जो प्रोसेसेस है, वो एक तो वैक्यूम के अंदर प्योरली वाटर है, दूसरा वाटर लाइक मीडियम किसको कह रहे हैं लोग, हम लोग साइटोप्लाज्म को कह रहे हैं, और साइटोप्लाज्म में ही तो सारे लिविंग प्रोसेसेस हो रहे थे. तो जब वाटर ही नहीं है तो सेल लिविंग ही नहीं रहेगी और लाइफ खत्म हो जाएगी, इसलिए वाटर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है. दूसरी बात लिखी हुई है कि वाटर जो है वो एक कैरियर का काम करता है, यानी कि पानी को ट्रांसपोर्ट, पानी हेल्प कर रहा है ट्रांसपोर्टेशन के लिए, आपको ब्लड फ्लो होने में मदद कर रहा है, आपका डाइजेस्टिव सिस्टम जो है वो अच्छे से चले, सर्कुलेटरी सिस्टम, ये सब कुछ, रेस्पिरेटरी सिस्टम, वाटर के इन्वॉल्वमेंट की वजह से सब्सटेंसेस कैरी कर रहा है थ्रू
throughout the whole body, and without water these transportations couldn't be possible. इसीलिए हम कहते हैं कि water is a highly required constituent of the body, because without water ये चीज नहीं possible है कि आप transportation करा लो, खाने का, blood का, oxygen का, अरे सब चीज में water involved है. तो without water how does transportation is going to be occur? इसीलिए water जो है that is a major constituent of blood which is helping transporting all these substances that are required inside the body. उसके बाद लिखा हुआ है water जो है वो body temperature maintain करने में help कर रहा है. कैसे maintain करने में help कर रहा है? जब हम लोगों के अंदर body temperature बढ़ जाता है, यानी कि बहुत गर्मी होती है, तो बाहर सपोज 50 डिग्री सेल्सियस है और आपको बहुत गर्मी लग रही है, अगर वो 50 डिग्री आपकी बॉडी में भी हो गया तो सारे एंजाइम्स जो है वो फंक्शन करना बंद कर देंगे, अल्टीमेटली आपकी डेथ हो जाएगी. लेकिन ऐसा नहीं होता, हम 50 डिग्री में भी सर्वाइव कर लेते हैं. कैसे? क्योंकि बॉडी में स्वेट का फॉर्मेशन हो रहा है और वो स्वेट बॉडी से बाहर जा रहा है. वाटर के इवेपोरेशन की वजह से बॉडी में कूलिंग हो रही है और बॉडी टेम्परेचर 37 डिग्री सेल्सियस मेंटेन रहेगा. ठीक, ये तो हो गई गर्मी की बात. ठंडी में क्या होता है, जब हमें ठंडी में बहुत ठंड लग रही होती है तो वी स्टार्ट टू शिवर, तो शिवरिंग की वजह से हमारी मेटाबॉलिक एक्टिविटी इंक्रीज हो जाती है, जिसकी वजह से बॉडी टेम्परेचर कम से फिर से 37 डिग्री सेल्सियस पर मेंटेन हो जाता है और पर्सन स्टार्ट टू फील अ नॉर्मलाइज बॉडी टेम्परेचर. तो वाटर का क्या एसेंशियल फंक्शन है, ये हम लोगों ने बहुत सारी क्लासेस में से प्रीवियस क्लासेस में आपके केमिस्ट्री में शायद पढ़ा होगा कि इवेपोरेशन कॉजेस कूलिंग. तो आपको पता होना चाहिए कि स्वेटिंग इसीलिए हो रही है ताकि वो फिर जब इवेपोरेट हो तो उस पर्टिकुलर रीजन में जहाँ आपको स्वेटिंग हुई है वहाँ पे कूलिंग हो, जिसकी वजह से आपका बॉडी टेम्परेचर कम हो जाए 37 डिग्री सेल्सियस मेंटेन है. उसके बाद लिखा हुआ है कि ये बाकी के सारे टिश्यूज, ऑर्गन्स, ऑर्गन सिस्टम्स को मॉइस्ट रखने में हेल्प कर रहा है, क्योंकि साइटोप्लाज्म को अल्टीमेटली दैट इज अ फ्लूइड सब्सटेंस और वाटर अगर उसको मॉइस्ट रख रहा है तो सेलुलर एक्टिविटीज बहुत ही ज्यादा अच्छे से होंगी. थर्ड पॉइंट लिखा हुआ है कि डाइजेशन मैंने हमें बताया, और वेस्ट मटेरियल के रिमूवल के लिए वाटर बहुत ज्यादा नेसेसरी है. एंड लास्ट पॉइंट लिखा हुआ है प्लांट्स को फोटोसिंथेसिस करने के लिए वाटर की रिक्वायरमेंट है. विदाउट वाटर प्लांट्स आर नॉट गोइंग टू डू फोटोसिंथेसिस, दैट मींस ग्लूकोज की सिंथेसिस नहीं होगी, कार्बोहाइड्रेट्स नहीं बनेंगे. तो उसके बाद ना ग्लूकोज बना ना कार्बोहाइड्रेट बना, तो हम क्या करेंगे? एनिमल्स के लिए तो कुछ बचा ही नहीं. तो अल्टीमेटली वाटर इज द नेसेसिटी ऑफ लाइफ, इट हैज बीन डिस्क्राइब्ड ओवर हियर. दीज आर द रीजंस व्हाई वी आर टर्मिंग वाटर इज अ नेसेसिटी ऑफ लाइफ. ठीक है, ये सारे रीजंस है जिसकी वजह से हम बोल रहे हैं कि वाटर जो है वो नेसेसिटी ऑफ लाइफ है. उसके बाद हम लोग बात करते हैं वाटर पॉल्यूशन की. देखो, हम लोगों ने इससे पहले एयर पॉल्यूशन की बात की थी. मैंने बोला था किसी भी स्फीयरिक सब्सटेंस का, चाहे वो वाटर हो, सॉइल हो या फिर एयर हो, अगर हम उसमें अनवांटेड या पॉइजनस सब्सटेंसेस ऐड कर रहे हैं, कंटामिनेशन कर रहे हैं, तो वही पॉल्यूशन है. ठीक है, वो अनवांटेड पॉल्यूटेंट्स ऐड करना किसी भी स्फीयरिक कॉन्स्टिट्यूएंट में, उसी को हम लोग पॉल्यूशन का नाम दे रहे हैं. तो वाटर पॉल्यूशन क्या होगा? जब कोई हार्मफुल केमिकल या वेस्ट मटेरियल, जैसे कि कोई गार्बेज हम वाटर में ऐड कर दे रहे हैं, तो वो वाटर की क्वालिटी को अफेक्ट कर रहा है. जो भी लाइफ उस वाटर में रह रहे हैं, यानी कि फिशेज हैं, बहुत सारे कोरल रीफ्स हैं, वो सब इस वाटर की क्वालिटी डिग्रेड होने की वजह से उनकी लाइफ पे असर पड़ रहा है. और इसीलिए हम बोल रहे हैं कि वाटर जो है वो पॉल्यूटेड हो रहा है. वाटर अब रहने के लायक नहीं रहा, पीने के लायक नहीं रहा, क्योंकि उसमें फिशेज की डेथ हो जा रही है. इतना ज्यादा पॉल्यूशन हो जा रहा है कि फिशेज रहने वाले अंदर उसमें मर जा रहे हैं, उनको पानी नहीं पी सकते, क्योंकि वाटर की क्वालिटी क्या हो गई, वो बहुत ज्यादा डिग्रेड हो गई. ठीक है, उसके बाद हम बात करते हैं कि जो वाटर पॉल्यूशन की क्वालिटी कम हो रही है वो किन वजहों से हो रही है. तो पहली वजह लिखी हुई है वेस्ट फ्रॉम इंडस्ट्री. इंडस्ट्री से इतना ज्यादा वेस्ट निकल रहा है, वो भी अनट्रीटेड, ऐसा वेस्ट जो कि विदाउट ट्रीटमेंट रिवर्स और लेक्स में डायरेक्टली पोर कर दिया जा रहा है ओशंस में, जो कि उस वाटर क्वालिटी को बहुत ही मेजरली डिग्रेड कर रहा है. क्योंकि इंडस्ट्री से निकला हुआ वेस्ट
बहुत ही ज्यादा केमिकल कंटेनिंग होता है, उसका टेम्परेचर ज्यादा होता है, जिसकी वजह से उस वाटर बॉडी का टेम्परेचर हाई हो जाता है और उसके आसपास रहने वाले जो वाटर बॉडीज में एनिमल्स होते हैं उनकी डेथ हो जाती है, क्योंकि वो इतना हाई टेम्परेचर सस्टेन नहीं कर सकते जो बाकी के केमिकल्स का होता है। वाटर धीरे धीरे एसिडिक हो जाता है, जिसकी वजह से पूरा का पूरा वाटर पल्यूट हो जाता है, वहां पर रहने वाले लिविंग ऑर्गेनिज्म की डेथ हो जाती है। दूसरा रीजन लिखा हुआ है सीवेज। देखो सीवर लाइन्स हर कॉलोनीज में होती है, हर लिविंग एरिया में होती है, बट सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट हर जगह नहीं होता। ठीक है, सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट में ये सीवर्स जो भी पूरे के पूरे एरिया के होते हैं, लोकेलिटी के होते हैं, उनको फिल्टर किया जाता है, उसको प्योरिफाइड वाटर फिर से रिवर वाटर में भेजा जाता है। मगर असली में क्या हो रहा है, अनट्रीटेड सीवेज इज डायरेक्टली पोरिंग इन टू द नियर बाय रिवर और लेक, जिसकी वजह से वो वाटर बॉडी पल्यूट हो रही है। ठीक है, तो ये एक प्राइमरी रीजन है जिसकी वजह से बहुत सारे हार्मफुल बैक्टीरिया उस वाटर में ग्रो कर रहे हैं, फिर उनके ग्रो करने की वजह से वाटर पूरा पल्यूटेड हो जा रहा है, कंटामिनेटेड हो जा रहा है। नेक्स्ट लिखा हुआ है माइनिंग एक्टिविटीज, यानी कि जो भी मेटल वेस्ट होता है आस पास के जितने भी कोई तालाब है जहाँ पे माइनिंग हो रही है उसके आस पास में या कोई रिवर है, तो वहां पे उस तालाब और उस रिवर में क्या हुआ, वो उड़ते हुए वो डस्ट वो मेटल्स वो सब उस वाटर बॉडी में आ रहे हैं, जिसकी वजह से वो पल्यूटेड हो रहा है। यहाँ पे आगे लिखा हुआ है कि ये फर्टिलाइजर्स और पेस्टिसाइड्स का यूज करके हम अपनी वाटर बॉडी को गंदा कर रहे हैं। आप सोच रहे होंगे कि फर्टिलाइजर्स और पेस्टिसाइड्स को हम खेतों में यूज कर रहे हैं, तो ये फिर रिवर वाटर को कैसे गंदा कर रहे हैं। देखो जब बारिश होगी ना, तो वो बारिश का पानी, पहली बात तो फर्टिलाइजर्स और पेस्टिसाइड्स केमिकल्स हैं, तो उनको यूज करना ऑलरेडी सॉइल पोल्यूशन तो कर ही रहा है। बारिश हुई तो वो सॉइल बहते हुए कहाँ चली गई, किसी पास वाली वाटर बॉडी में चली गई, तो वाटर में भी अब वही केमिकल्स प्रेजेंट है जो हमने सॉइल पे डाला था, तो अल्टीमेटली या फिर बाढ़ आई तो फिर बाढ़ अपने साथ ऊपर वाली टॉप सॉइल लेके चली जाती, दैट मीन्स की उस रिवर वाटर में अब जो है वो क्या बोलते हैं केमिकल्स और फर्टिलाइजर्स एंड पेस्टिसाइड्स रहेंगे, जिसका मतलब है कि वाटर पल्यूट हो चुका है। यानी कि फर्टिलाइजर्स और पेस्टिसाइड्स का यूज करने से हम सिर्फ वाटर ही नहीं सॉइल भी पल्यूट कर रहे हैं। उसके बाद हम बात करते हैं कि अगर हम इसी तरह से वाटर पोल्यूशन करते हैं तो क्या क्या होगा। पहली चीज कि जब भी इंडस्ट्रियल वेस्ट और पेस्टिसाइड्स और फर्टिलाइजर्स हम यूज कर रहे हैं तो हमारे कंसम्पशन के लिए ये वाटर क्या हो जाएगा, बहुत ज्यादा हार्मफुल हो जाएगा। जब हम ऐसा पानी पिएंगे तो हमें वेरियस टाइप्स ऑफ डिजीजेस हो जाएंगे। उसके बाद लिखा हुआ है ये जो डिजीजेस है जिसमें जैसे बैक्टीरिया कॉलरा बैक्टीरियल डिजीज कॉज बाय डिजीज नोन एज विब्रियो कॉली, हमने वायरोलेंस वाले चैप्टर में पढ़ा। तो ये ऐसा इसीलिए क्योंकि ऐसे बैक्टीरिया वाटर में डेवलप हो रहे हैं जो वाटर के कंटेमिनेशन के बाद डेवलप करना स्टार्ट किया, अब हम उसको कंज्यूम करेंगे तो डिजीजेस तो होंगे ना। नेक्स्ट लिखा हुआ है कि जो वाटर पॉल्यूशन है वो डिग्रेड कर रहा है न्यूट्रिएंट्स और ऑक्सीजन की कमी को, यानी कि मतलब डिग्रेड कर रहा है इनकी क्वालिटी को, जिसकी वजह से ऑक्सीजन और न्यूट्रिएंट की कमी हो जा रही है वाटर में, और इसकी कमी होने की वजह से एक्वाटिक लाइफ अफेक्ट हो रही है। नेक्स्ट पॉइंट लिखा हुआ है वाटर पॉल्यूशन जो है वो जितने भी टेम्परेचर है वाटर बॉडी के अंदर, देखो मैंने अभी बोला कि इंडस्ट्रियल वेस्ट जो है अगर वो अनट्रीटेड हॉट केमिकल्स डायरेक्टली वाटर में पोर हो रहे हैं तो उसकी वजह से बॉडी का वाटर बॉडी का टेम्परेचर बढ़ जा रहा है। अब जो फिशेज है उनके एग्स हैं या बाकी के जो भी एक्वाटिक एनिमल्स हैं उनके एग्स की जो शेल है वो टेम्परेचर बढ़ने की वजह से बहुत जल्दी बर्स्ट आउट कर जाएगी, जिसमें से प्री मेच्योर बेबी निकलेंगे, तो वो प्री मेच्योर बेबी की डेथ पहले हो जाएगी, और अल्टीमेटली ऐसा अगर कई जनरेशन तक हुआ तो उस पर्टिकुलर स्पीशीज की एक्सटिंक्ट होने की पॉसिबिलिटी ज्यादा हो जाएगी। ठीक है, तो ये एक्सटिंक्शन के रीजन क्या है, वाटर पोल्यूशन का रीजन क्या है हम लोग, तो हम लोग अल्टीमेटली रिस्पॉन्सिबल है किसी भी स्पीशीज को एक एक्सटिंक्शन। अब वाटर पढ़ लिया हमने तो हम सॉइल पे पढ़ लेते थे, हमने बताया था जब हम लोग सॉइल पे इंट्रोडक्टरी लिथोस्फीयर पढ़े थे कि क्रस्ट मेंटल और कोर अर्थ के थ्री लेयर्स होते हैं, उसमें से जो अपर लेयर है दैट इज क्रस्ट, उस क्रस्ट पे ही सॉइल प्रेजेंट रहती है, और सॉइल क्या है डिफरेंट
लाइफ जो है वो रिसाइकल्ड होते, मतलब न्यूट्रिएंट्स रिसाइकल्ड हो रहे हैं डिपेंडिंग ऑन वेरियस लाइफ ऑन अर्थ, यानी कि सॉइल में ऐसे न्यूट्रिएंट्स प्रेजेंट हैं जो न्यूट्रिएंट्स जो है वो प्लांट्स में जा रहे हैं, प्लांट्स फॉर्म खा रहे हैं, फॉर्म में आ रहे हैं, हमारी डेथ हो रही है, वापस से वो सॉइल में मिल रहा है, ठीक। फिर किसी और प्लांट ने वो न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्ब किए, तो सॉइल में अल्टीमेटली ऐसे न्यूट्रिएंट्स प्रेजेंट है जिसकी वजह से लाइफ जो है वो इस तरह से चलती जा रही है। उसके बाद देखा हुआ है कि जनरली जो है ऐसे बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स रॉक्स और माउंटेन्स में बने हुए हैं, ठीक है। फिर ये रॉक्स और माउंटेन्स ही सॉइल का फॉर्मेशन होता है। अभी हम देखेंगे आगे की सॉइल फॉर्म कैसे हो रही है, उसके बाद ये मिनरल्स कैसे कैसे सॉइल तक आ रहे हैं माउंटेन से। लिखा हुआ है बहुत सदियों पहले ये जो ब्रेकडाउन हुआ है पत्थरों का, रॉक्स का, जिसमें सारे फैक्टर्स इंक्लूडेड थे, केमिकल, बायोलॉजिकल और फिजिकल प्रोसेस, इसकी वजह से ऐसी सॉइल बनी जिसमें न्यूट्रिएंट्स थे। अब हम बात करें, देखो इतना तो लिखा हुआ है कि ये माउंटेन्स से और रॉक्स में न्यूट्रिएंट है। फिर ऐसे फिजिकल, केमिकल और बायोलॉजिकल प्रोसेसेस हुए जिसकी वजह से न्यूट्रिएंट रिच सॉइल का फॉर्मेशन हुआ। तो हम बात करते हैं कि न्यूट्रिएंट रिच सॉइल का फॉर्मेशन कैसे हुआ। देखो जो पहला फैक्टर रिस्पॉन्सिबल है फॉर्मेशन ऑफ सॉइल के लिए वो है सन, क्योंकि सन ने क्या किया, जो पत्थर है बहुत गर्मी की वजह से उनमें छोटे छोटे क्रैक्स डेवलप हो गए और वो क्रैक क्या कर रहे, उसकी वजह से बड़े बड़े पत्थर टूटने लगे। जब वो टूटने लगे तो रॉक, पहली बात तो पत्थर में क्रैक्स कैसे है, क्योंकि रॉक्स एक्सपैंड किए तो क्रैक आ गया, वो टूटने लगे। तो जब रात में ये पत्थर वापस से कूल हुए, फिर से कॉन्ट्रैक्ट हुए, फिर से रिलैक्स किए, तो ये कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन की वजह से वो जो क्रैक था रॉक में, वो क्रैक अल्टीमेटली ब्रेक हो गया। या फिर सपोज करो कि इसमें कोई ऐसा पार्ट था तो अगले दिन धूप हुई तो हीटअप नहीं हो पाया, रिलैक्स नहीं हो पाया, या रात में कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं हो पाया, तो किसी एक पार्ट की रिजिडिटी होने की वजह से ये ब्रेक डाउन हुआ और इसकी वजह से ब्रेक होने की वजह से सॉइल का फॉर्मेशन क्या हो गया, थोड़ा इजी हुआ, लेकिन अभी सॉइल बनी नहीं। सॉइल कैसे बनेगी, उसके बाद वाटर आया जिसमें छोटे छोटे जो क्रैक होने के बाद पत्थर बचे, वो पत्थर धीरे धीरे वाटर की वजह से उसके अंदर घुसने लगे उस क्रैक में, जिसकी वजह से क्रैक्स क्या हो गए, सफेद होते चले गए। अब जो वाटर फ्लो कर रहा है इन पीसेस के बीच में, उसको वो रॉक को दूर दूर करेगा, किसी रॉक में बीच में क्रैक है और उस क्रैक में अंदर पानी जाएगा, तो ये दोनों को दूर ही तो कर रहा है ना, जिसकी वजह से ये और छोटे छोटे पार्ट में एक दूसरे से रब करते हुए ब्रेक होते गए प्रेशर की वजह से, जो ये प्रेशर ये ऊपर दे रहा है उसकी वजह से ये ब्रेक होते गए और वो पेरेंट रॉक से सॉइल का फॉर्मेशन होने लगा। लेकिन अभी भी बहुत दूर है, अभी तुरंत तुरंत सॉइल नहीं बनी। उसके बाद क्या हुआ, जो छोटे छोटे कंकड़ पत्थर बने वाटर और सन की ब्रेक डाउन होने की वजह से, रॉक्स जो रॉक्स के ब्रेक डाउन होने की वजह से, विद दीज फैक्टर्स ऑफ सन एंड वाटर, उसके बाद ये रॉक्स जो है वो स्ट्रॉन्ग विंड्स के आने की वजह से एक दूसरे के अगेंस्ट में रब किए और वो जैसे कि विंड में कर रहे थे तो रब होते होते क्रैक हुए थे। तो ये जो ये सैंड है एक प्लेस से दूसरी प्लेस इस तरह से देखो जा रहा है, तो छोटे छोटे और वो पार्टिकल्स में ब्रेक होता जा रहा है, तो इसके छोटे और पार्टिकल्स में ब्रेक होने की वजह क्या है, विंड। तो इस तरह से धीरे धीरे करके सॉइल का फॉर्मेशन होता जा रहा है। उसके बाद हम बात करते हैं कि जो लास्ट छोटे छोटे रॉक्स में जो लिविंग या बायोलॉजिकल प्रोसेस हमको पढ़ना है, क्या वो बायोलॉजिकल प्रोसेस है जिसकी वजह से सॉइल का फॉर्मेशन हो रहा है, तो वो बायोलॉजिकल प्रोसेस है ग्रोथ ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म ऑफ रॉक्स। आप देख सकते हैं फिगर में यहाँ पे लाइकेन है, ठीक है। लाइकेन क्या होता है, लाइकेन एल्गी और फंगाई का एक सिम्बायोटिक एसोसिएशन होता है, ये दोनों साथ में ही रहते होते हैं, एक दूसरे को म्यूचुअल बेनिफिट देते हैं, उस रिलेशनशिप को हम सिम्बायोटिक रिलेशनशिप कहते हैं और ये फॉर्मेशन लाइकेन है। तो अगर ये रॉक्स पे ही ग्रो कर रहे, ठीक है, सबसे पहले जब इनिशियल सॉइल का फॉर्मेशन हो रहा होगा तो लाइकेन ही वो पहले लिविंग ऑर्गेनिज्म थे जो रॉक्स पे ग्रो करना स्टार्ट किया और इन्हीं की वजह से सॉइल का फॉर्मेशन, क्योंकि रूट्स जो है वो अंदर तक गई रॉक में, फिर वो छोटे छोटे पार्ट में ब्रेक होना स्टार्ट हो गए, तो इनके ब्रेक होने की वजह से सॉइल का फॉर्मेशन होने लगा। तो वही चीज सीखी हुई है, रॉक्स जो है वो ऐसे
यही फैक्टर्स हमने पढ़े। पहला हमने पढ़ा क्लाइमेट, क्लाइमेट में हम सन और वाटर दोनों ही चीजें देख रहे हैं। उसके बाद हम बात करते हैं पेरेंट मटेरियल, मतलब इनिशियल रॉक या माउंटेन कैसा रहा होगा, उसके ब्रेकडाउन में मतलब कितनी ज्यादा टाइम लगा होगा। तो टाइम जो है ना एक बेसिस फैक्टर, क्योंकि कई सौ साल लग गए हैं सॉइल का फॉर्मेशन होने के लिए, और जिस हिसाब से सॉइल इरोजन हो रहा है यानी कि रिमूवल ऑफ टॉप सॉइल हो रहा है, इतनी जल्दी सॉइल फॉर्म नहीं हो रहा जितना जल्दी हम सॉइल को खत्म करते जा रहे हैं। ठीक है, उसके बाद प्लांट्स एंड एनिमल्स यानी कि लिविंग बींग्स, ये लिविंग बींग्स भी रिस्पॉन्सिबल थे, हमने देख लिया लाइफ एज ऑफ डिफरेंट ट्रीज के हिसाब से। और टोपोग्राफी यानी कि स्ट्रक्चर क्या है माउंटेन का, कैसे रिवर्स से फ्लो होते हुए ये सॉइल बनता है, ये सारे फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल थे फॉर्मेशन ऑफ सॉइल के लिए। अब हम बात करते हैं कि सॉइल की कंटेंट्स क्या है। देखो सॉइल में ऐसे बहुत सारे कंटेंट्स हैं, सबसे पहले तो हमने देख लिया कि रॉक्स है। ठीक है, रॉक्स है, उसके बाद हमने देखा कि ह्यूमस है। ह्यूमस क्या होता है, ह्यूमस एक डिकेड ऑर्गेनिज्म का ग्रुप है जो कि टॉप सॉइल में रहता है। यहाँ टॉप सॉइल में ह्यूमस रह रहा होता है, और यहाँ पे क्या है लिविंग ऑर्गेनिज्म रह रहे हैं जो कि डिकेड है, यानी कि जैसे कभी कोई एक प्लांट रहा हो सूख के मर गया है प्लांट, लेकिन वो रहेगा तो टॉप सॉइल पे, तो उसकी वजह से मॉइस्चर कंटेंट क्रिएट होता है, न्यूट्रिएंट्स क्रिएट होते हैं टॉप सॉइल पे, जिससे हम लोग ह्यूमस। उसके बाद बहुत सारे मिनरल एंड न्यूट्रिएंट्स रहेंगे सॉइल में, और माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिज्म यानी छोटे छोटे बैक्टीरिया आ जाएंगे सॉइल के अंदर। अब हम लोग बात करते हैं कि जो क्वालिटी ऑफ सॉइल है वो किन फैक्टर्स पे डिपेंड कर रही है। पहली बात तो जितना ह्यूमस प्रेजेंट है उतनी ज्यादा पोरस सॉइल, उतनी ज्यादा अच्छी सॉइल, उतनी न्यूट्रिएंट रिच सॉइल। दूसरा फैक्टर, जितने माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट होते हैं वो माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिज्म सॉइल को फर्टाइल बनाने में हेल्प करेंगे, सॉइल की फर्टिलिटी इंक्रीज करेंगे। तीसरी बात लिखी हुई है, जो पेरेंट रॉक्स है वो डिसाइड कर रहे हैं मिनरल्स को जो कि सॉइल में प्रेजेंट होंगे, क्योंकि जो मिनरल किसी पर्टिकुलर माउंटेन में या रॉक में प्रेजेंट होंगे उसके ब्रेकडाउन से बनने वाली सॉइल में भी वही मिनरल्स प्रेजेंट होंगे। उसके बाद बात करते हैं टॉप सॉइल, टॉप सॉइल क्या है, द अपर लेयर ऑफ द सॉइल इज नोन एज टॉप सॉइल, इसी में ह्यूमस है, इसी में बाकी के लिविंग ऑर्गेनिज्म रह रहे हैं। अब इसकी क्वालिटी यानी कि टॉप सॉइल की क्वालिटी किस चीज से डिफाइंड हो रही है, कि इसमें कितने लिविंग ऑर्गेनिज्म रहेंगे, कितने न्यूट्रिएंट्स रहेंगे, वो सारे न्यूट्रिएंट्स जो है वो किस बात पे डिपेंड करेंगे। मैंने बताया था ना कि प्लांट्स ने न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब किया, हमने उसे खाया, फिर हमारी डेथ हुई, फिर से प्लांट्स ने वो न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब किया, क्योंकि अल्टीमेटली वो न्यूट्रिएंट्स फिर सॉइल में ही मिल जाएंगे। तो किसी भी रीजन की सॉइल में कितने न्यूट्रिएंट्स प्रेजेंट होंगे ये बात डिपेंड कर रही है नंबर ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल्स प्रेजेंट इन देयर इन दैट रिस्पेक्टिव एरिया। इसका मतलब कि किसी एरिया की बायोडायवर्सिटी कितनी है इस बात पे डिपेंड करेगा कि उस एरिया के टॉप सॉइल में न्यूट्रिएंट क्वालिटी कितनी है। उसके बाद हम बात करते हैं सॉइल पोल्यूशन की, फिर से वही अनवांटेड ऐसे हार्मफुल सब्सटेंसेस का एडिशन सॉइल में, जिससे टॉप सॉइल जो है उसकी क्वालिटी डिग्रेड हो रही है, उसे हम सॉइल पोल्यूशन कहते हैं। वही क्या हुआ है कि सॉइल में ऐसे बहुत सारे सब्सटेंसेस प्रेजेंट है जिसकी वजह से बायोडायवर्सिटी मेंटेन, और जब हम यूजफुल सब्सटेंसेस को रिमूव करके उसमें ऐसे कुछ सब्सटेंसेस ऐड करते हैं जिसकी वजह से सॉइल की फर्टिलिटी जो है वो डिक्रीज हो जाए। अब इसका कभी एग्रीकल्चर पॉसिबल है क्या? नहीं पॉसिबल, जिसकी वजह से इसमें रहने वाले छोटे छोटे माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिज्म की डेथ हो जाए तो उसको हम लोग सॉइल पोल्यूशन कहेंगे, यानी कि ऐसे अनवांटेड हार्मफुल सब्सटेंसेस का एडिशन सॉइल में जिसकी वजह से उसकी फर्टिलिटी डिक्रीज हो रही है, उसमें रहने वाले लिविंग ऑर्गेनिज्म छिनका घर छिन जा रहा है, उसी को हम लोग सॉइल पॉल्यूशन कहेंगे। अब बात आती है हम सॉइल पॉल्यूशन का कैसे रहे, सॉइल पॉल्यूशन मेरे पास तो बहुत ज्यादा लंबा यूजेज किया हमने फर्टिलाइजर्स और पेस्टिसाइड्स का, तो जिसकी वजह से उसमें रहने वाले आसपास के माइक्रो ऑर्गेनिजम्स भी मर रहे पेस्ट के साथ साथ। ठीक है, उसके बाद सॉइल तो रिसाइकिल नहीं हो सकती, नई सॉइल नहीं बनेगी। हमने देखा कितने सालों बाद सॉइल बन रही है, एक बड़े से पत्थर से छोटे क्रैक आए उसमें, फिर उसमें रिवर से बहते हुए वो सॉइल्स नीचे आए विंड के थ्रू, लिविंग ऑर्गेनिज्म के थ्रू सॉइल का फॉर्मेशन हो रहा है, तो ये सॉइल एक दो दिन में तो बनेगी नहीं, और हम इसे एक ही ब्रीथिंग सीजन में पूरा का पूरा डस्ट
केमिकल्स प्रेजेंट है उनकी लिविंग जो है वो सस्टेन नहीं कर पा रही है। तो ये अल्टीमेटली ये सारे कॉजेज है जिसकी वजह से ये अफेक्ट्स आ रहे हैं। दूसरी बात ये भी हुई है कि जो आस पास के फ्लो करते हुए वाटर है, ठीक है, जहाँ पे सॉइल आई हमने जहाँ पे भी क्या कहते हैं कि रॉक्स को वहाँ पे एक्सपोज करके रखा हुआ था, वो सॉइल आस पास की जहाँ टॉप सॉइल थी उसको बहाते हुए लेके चली गई। तो सॉइल का टॉप सॉइल रिमूव हो गया तो क्या बचा? कुछ भी नहीं, नीचे बस पत्थर ही पत्थर। तो फर्टिलिटी तो डिक्रीज हो गई ना, प्लांट्स कहाँ ग्रो करेंगे जब टॉप सॉइल ही रिमूव हो गई। तो उसके बाद लिखा हुआ है डीफॉरेस्टेशन। देखो जंगलों का काटना भी सॉइल पॉल्यूशन है। कैसे? क्योंकि जब सॉइल पॉल्यूशन कट गए, मतलब जंगल सारे कट गए, तो अब सॉइल क्या करते हैं ना, रूट्स की हेल्प से सॉइल बाइंडेड फॉर्म में रहता है ना। ट्रीज जो है वो पूरे की पूरे सॉइल को बाइंड किए रहते हैं। हमने ट्रीज काट दिया, अब सॉइल को बाइंड करने वाला कोई नहीं। हवा चली तो भी ऊपर की मिट्टी उड़ गई है, बारिश हो रहा है तो भी ऊपर की मिट्टी कट गई। तो ये ऊपर से टॉप सॉइल का रिमूवल ही तो सॉइल पॉल्यूशन है। उसके बाद इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज लाइक माइनिंग और एक्सट्रैक्शन ऑफ मिनरल्स कैंडी टू अ मिक्सचर ऑफ हार्मफुल केमिकल्स इन द सॉइल दैट डीके द क्वालिटी। यानी कि इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज से वाटर भी पॉल्यूट हो रहा था, एयर भी पॉल्यूट हो रहा था और सॉइल भी पॉल्यूट हो रहा है, क्योंकि ऐसे मिनरल्स जो है माइनिंग और उसके मिनरल्स के एक्सट्रैक्शन से कुछ ऐसे केमिकल्स निकल रहे हैं जिसकी वजह से सॉइल की क्वालिटी डिग्रेड हो जा रही है। उसके बाद हम लोग पढ़ते हैं कि अगर सॉइल पॉल्यूशन होगा तो उससे क्या क्या होगा। पहली बात, प्लांट्स की ग्रोथ को अफेक्ट होगा, उनका ग्रो करेंगे। सॉइल इनफर्टाइल रहेगी तो एग्रीकल्चर कम होगा। फर्टिलाइजर के यूज करके हम सॉइल की क्वालिटी को डिग्रेड कर रहे हैं। और ह्यूमन हेल्थ जो है, अगर हम ऐसे क्वालिटी में ग्रो करने वाले प्लांट्स को देखिए जिसमें इतना ज्यादा फर्टिलाइजर और पेस्टिसाइड्स है, तो अल्टीमेटली वो फर्टिलाइजर और पेस्टिसाइड हमारी बॉडी में भी आ जाएगा। और हमारी बॉडी में वो फर्टिलाइजर और पेस्टिसाइड आने की वजह से केमिकल कंपोनेंट बॉडी में बहुत ज्यादा हो रहा है। और उसके बाद बात करते हैं कि ये जो यूजफुल बैक्टीरिया है जैसे कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म है और अर्थ फॉर्म में जो कि सॉइल में प्रेजेंट है, अगर सॉइल पॉल्यूशन होगा तो उसका जो स्ट्रक्चर है, उसका सॉइल का जो स्ट्रक्चर है वो डीके हो रहा है, उसकी क्वालिटी डिग्रेड हो रही है। तो आप लिविंग ऑर्गेनिज्म का सर्वाइवल ऐसी सॉइल में पॉसिबल नहीं है, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं सॉइल इरोजन की। सॉइल इरोजन में मैंने से बता रही हूँ, अपर लेयर ऑफ सॉइल यानी कि टॉप सॉइल का रिमूवल जो है वो अगर टॉप सॉइल कट गए तो हम उसे ही सॉइल इरोजन कहते हैं, ठीक है। सॉइल इरोजन हो क्यों रहा है? क्योंकि प्लांट्स जो है वो बाइंड करके रखे हुए थे सॉइल को। अगर वो रूट्स ऑफ द प्लांट्स बाइंड नहीं है, हमने प्लांट काट दिए, तो अब जो भी विंड्स है या फ्लोइंग वाटर है वो यानी कि बहा के लेके चली जाएगी, जिसकी वजह से टॉप सॉइल कट गई यानी कि सॉइल इरोजन हो गया। दूसरी चीज लिखी हुई है कि ये जो वाटर का मूवमेंट है वो अंदर अंदर होता जाता है, जिसकी वजह से सॉइल जो है अंडरग्राउंड वाटर लेवल जो है वो इंक्रीज कर देगी, है ना। टॉप सॉइल होता है तो वो वाटर को अब्सॉर्ब करता है, तो वही वो दो रीजन है सॉइल इरोजन के। उसके बाद हम बात करते हैं, अच्छा खत्म, थैंक यू।